હવે જોઈશું ફટાફટ ખબરો. અમદાવાદના થલતેજ સિલે ચાર રસ્તા પર ફ્લાયઓવર બ્રિજનું લોકાર્પણ કરાયું. કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ વિડીયો કોન્ફરન્સિંગથી બ્રિજનું લોકાર્પણ કર્યું. 60 કરોડના ખર્ચે રેલવે ઓવરબ્રિજનું લોકાર્પણ નિર્માણ થયું હતું. નાગરિકો ટ્રાફિક જામમાંથી હવે મુક્તિ મળશે. રાજકોટમાં મહાનગરપાલિકાની ચૂંટણી પહેલા સીએમ રૂપાણીએ અનેકવિધ યોજનાનું લોકાર્પણ કર્યું. 25.53 કરોડના ખર્ચે બનેલા આમ્રપાલી અંડરબ્રિજનું લોકાર્પણ કરી જનતા માટે ખુલ્લો મુકાયો. સાથે 239 કરોડના ખર્ચે નવા 4 બ્રિજનું ખાતમુહૂર્ત કરવામાં આવ્યું. મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીએ આજે રાજકોટમાં 482.50 કરોડ રૂપિયાના વિવિધ વિકાસ કામોનું ખાતમુહૂર્ત કર્યું. સીએમ રૂપાણીના હસ્તે જુદી જુદી આવાસ યોજનાઓમાં ખાલી રહેલા 56.58 કરોડના 416 આવાસોનું સીએમના હસ્તે કોમ્પ્યુટરાઇઝ ડ્રો કરાયો. જામનગર અને કચ્છ જિલ્લામાં આજે અને આવતીકાલે પાણી કાપ ઢાંકી પંપિંગ સ્ટેશનમાં મરામતનું કામ હોવાથી પાણી ઓછું મળશે. 2 જિલ્લાના 50 લાખ લોકોને થશે અસર. સૌરાષ્ટ્ર કચ્છમાં ભૂકંપના આંચકાઓનો સિલસિલો યથાવત. છેલ્લા એક દિવસમાં કચ્છમાં ભૂકંપના 5 આંચકા અનુભવાયા. દુધઈ નજીક નોંધાયો 3.6, 2.6 અને 2.1ની તીવ્રતાનો ભૂકંપનો આંચકો, જ્યારે બેલા નજીક 2.1ની તીવ્રતાનો ભૂકંપનો આંચકો અનુભવાયો. ભાવનગર માર્કેટયાર્ડમાં ડુંગળીની પુષ્કળ આવક. ડુંગળીની આવક વધુ થતાં આવતીકાલે એક દિવસ માટે આવક બંધ કરવાનો નિર્ણય. બંધ પહેલા યાર્ડમાં ડુંગળી પહોંચાડવા ખેડૂતોનો ધસારો. યાર્ડ બહાર ડુંગળી સાથે વાહનોની લાંબી કતાર લાગી. રાજકોટમાં સ્થાનિક સ્વરાજ્યની ચૂંટણીને પગલે પ્રચાર પૂરજોશમાં. ભાજપે સાફ નિયત નહીં તો વિકાસના નવા સૂત્ર સાથે શરૂ કર્યો છે ચૂંટણી પ્રચાર. ભાજપે કોંગ્રેસ મુક્ત રાજકોટના સૂત્રનો પણ કર્યો પ્રચાર. ભાજપ પ્રમુખ સી આર પાટીલ આજે આણંદની મુલાકાતે. આણંદમાં તેઓ નવા કાર્યાલયનું ભૂમિપૂજન કરશે, જે બાદ સી આર પાટીલ ભાજપ આગેવાનો સાથે કરશે મુલાકાત. આ સાથે તેઓ કરમસદ સ્થિત સરદાર પટેલના નિવાસસ્થાનની પણ મુલાકાત લેશે. કેન્દ્રીય મંત્રી મનસુખ માંડવિયાની અધ્યક્ષતામાં આજથી 3 દિવસ કચ્છના ધોરડોમાં યોજાશે ચિંતન બેઠક. દેશના તમામ બંદરોના ચેરપર્સન અને મંત્રાલયના વરિષ્ઠ અધિકારીઓ રહેશે હાજર. વડોદરાના કોંગ્રેસના ધારાસભ્ય જશપાલસિંહને ધતુરાનું ફૂલ કહેવા પર દિનુવાનાને ખુલ્લી ધમકી. મહીસાગરનું પાણી છે, ઠૂકી લઈશ કહી ધમકી આપી છે. સમાજને ખરીદવાનો પ્રયાસ કરે છે, જોઈ લઈશ. પીએમ મોદી અને તમામ મુખ્યમંત્રીઓ લેશે કોરોનાની રસી. બીજા તબક્કાના રસીકરણ કાર્યક્રમમાં લઈ શકે કોરોનાની રસી. સૂત્રોથી મળતી માહિતી અનુસાર પીએમની તમામ રાજ્યોના સીએમ સાથેની બેઠકમાં ચર્ચા થઈ હતી, જે બાદ રસી લેવાનો નિર્ણય લેવાયો છે. વડોદરામાં 3જા તબક્કામાં વેક્સિનેશન શરૂ. ભાઈલાલ અમીન હોસ્પિટલમાં કોરોના રસી આપવાનું શરૂ કરાયું. હોસ્પિટલ અને પાલિકા તંત્રે રસીકરણની કરી વ્યવસ્થા. હોસ્પિટલના 100 હેલ્થ વર્કરને અપાશે કોરોના રસી. શહેરની 6 ખાનગી હોસ્પિટલના 600 હેલ્થ વર્કરને અપાઈ રહી છે કોરોનાની રસી. અમદાવાદના મીઠાકડી ખાતે વેક્સિનેશન શરૂ કરાયું. રસીકરણ શરૂ કરતા પહેલા કોવિશિલ્ડ વેક્સિનની આરતી ઉતારવામાં આવી. આઈએમએ, અમદાવાદ મેડિકલ એસોસિએશન તેમજ અમદાવાદ હોસ્પિટલ એન્ડ નર્સિંગ હોમ એસોસિએશનના જાણીતા તમામ ડોક્ટરોને વેક્સિન અપાઈ રહી છે. ડોક્ટરોએ જણાવ્યું કે કોરોનાનો અંત લાવવા વેક્સિન જ ઉપાય છે. અમદાવાદમાં રસી લેનાર એએમએના પૂર્વ પ્રેસિડેન્ટ ડોક્ટર મોના દેસાઈ ઝી 24 કલાક સાથે વાત કરતા કહ્યું, વેક્સિન લીધાના 5 દિવસ બાદ તેમને કોઈ આડઅસર થઈ નથી. હાથમાં સામાન્ય લાલાશ થઈ. 2 દિવસ બાદ વીકનેસ જેવું લાગતું. સામાન્ય અસરમાં ચિંતાની કોઈ વાત નથી. સાબરકાંઠામાં આજે 3જા રાઉન્ડમાં જિલ્લાની 3 સિવિલ અને 5 સામૂહિક કેન્દ્રમાં રસીકરણ શરૂ. હિંમતનગરના રૂપાલ, પ્રાંતિજના તખતગઢ, પોશીનાના લાંબડિયા, ખેડબ્રહ્માના મટોડા અને ઈડરના ચોરીવાડમાં વેક્સિન અપાઈ રહી છે. રાજકોટના ભાજપના મહામંત્રી મનસુખ રામાણી અને પૂર્વ ધારાસભ્ય બાવનજી મેતલિયા થયા કોરોના સંક્રમિત. ગત રવિવારે સી આર પાટીલના કાર્યક્રમમાં સ્ટેજ પર હતા મનસુખ રામાણી. સી આર પાટીલ સહિત અનેક લોકોના સંપર્કમાં આવ્યા હતા મનસુખ રામાણી. ભારતની વેક્સિન નેપાળ અને બાંગ્લાદેશ પહોંચી છે. બાંગ્લાદેશ માટે 20 લાખ અને નેપાળ માટે 10 લાખ ડોઝ મોકલ્યા. અગાઉ કોવિશિલ્ડના 1.5 લાખ ડોઝ ભૂતાન માટે મોકલ્યા. આગામી દિવસમાં અન્ય દેશોમાં પણ વેક્સિન મોકલવામાં આવશે. ભારત બાયોટેકને વધુ એક રસીની ટ્રાયલ માટે મંજૂરી અપાઈ છે, જેમાં ટૂંક જ સમયમાં નેઝલ વેક્સિનનું ટ્રાયલ શરૂ થાય તેવી શક્યતા છે. નેઝલ વેક્સિન નાકથી આપવામાં આવે છે અને તેનો માત્ર એક જ ડોઝ લેવાની જરૂર પડશે. ભારતમાં એક દિવસમાં કોરોનાના નવા 15,223 કેસ નોંધાયા, જ્યારે 151 દર્દીના મૃત્યુ થયા. ભારતમાં એક દિવસમાં ટેસ્ટિંગના આંકડા 7.80 લાખ થયા. અત્યાર સુધીમાં કોરોનાના ટેસ્ટિંગની કુલ સંખ્યા 18.93 કરોડને પાર. ભારતમાં કોરોના સામે રિકવર થયેલા દર્દીઓની સંખ્યા 1.2 કરોડને પાર થઈ. એક દિવસમાં કોરોના સામે 19,965 લોકો રિકવર થયા, ત્યારે દેશમાં રિકવરી રેટ 96.70% પર પહોંચ્યો હતો.
भारत में कोरोना ना केस 1,06,11,000 ने पार। अत्यार सुधी में कोरोना थी देश में 152,000 थी वधु दर्दियों जीव गुमाव्यो। आ साथ अत्यार सुधी में कुल 1,02,65,000 थी वधु दर्दियों कोरोना सामे थया स्वस्थ। विश्व में कोरोना ना कुल केस की संख्या 9,73,00,000 ने पार जवा अत्यार सुधी में 20,83,000 थी वधु दर्दियों ना थया मृत्यु। अत्यार सुधी में 6.98 करोड़ थी वधु दर्दियों कोरोना सामे थया स्वस्थ। पीएम मोदी की अध्यक्षता में 30 जानुआरी सर्वदलीय बैठक मिले। आ बैठक वीडियो कॉन्फरेंसिंग माध्यम से योजा। आ बैठक में बजेट सत्र संबंधी काम विषय तमाम दलों ने जाना। सरकार विधानसभा काम की रूपरेखा रजू करते विपक्ष सूचनों सांभ। सिंधु बॉर्डर पर खेडूतो बैठक कर आंदोलन की रूपरेखा पर चर्चा करते। जो कि सरकारी खेडूतों ने जणाव्यु कि 2 वर्ष सुधी कृषि कायदा ने स्थगित कर सकीए छीए। जे मामले खेडूतोए जणाव्यु कि तमाम खेडूत संगठन साथ बैठक कर 22 जानुआरी जवाब आपशे। अशोक गहलोत ने मिली सके कांग्रेस स्थायी अध्यक्ष पद। सूत्रों की मिलती माहिती अनुसार पार्टी के सभ्य अशोक गहलोत ने आ पद सौंपवा इच्छा दर्शाई है। जो राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष बनवा नहीं माने तो अशोक गहलोत ने मिली सके पदभार। उत्तर प्रदेश सरकार आ वक्त गणतंत्र दिवस पर खेडूतों साथ जोड़ायेली झांकी काढ़े। खेडूतों ने मानवा मनावा केन्द्र सरकार सहित राज्य सरकार पण करी रही है प्रयास। खेडूतों मान में झांकी काढ़वामां आवशे। अभिनेता सोनू सूद ने मुंबई हाईकोर्ट तरफ की कोई राहत नहीं। सोनू सूद की बिल्डिंग शक्ति सागर ने तोड़ी पाड़वा बीएमसी लई रही है एक्शन। जे मामले सोनू सूदे हाईकोर्ट ना दरवाजा खखड़ाव्या। हाईकोर्टे कहू कि हवे बीएमसी निर्णय करशे। तमने पूरतो समय आपवामां आव्यो हतो तमे मोड़ा पड्या छो। जम्मू काश्मीर गुलमर्ग में भारी हिमवर्षा थई रही है। सतत हिमवर्षा ने कारण आह्लादक दृश्य जोवा मळ्या हता। तो बीजी तरफ तापमान पारो गगड़ता ठंडी प्रमाण पण वध्यु छे। ठंडी एटली वधी के झरणा परथी पड़तु पाणी पण जामी गयु तो समग्र विस्तार में बरफनी चादर फैलाई छे। आज सुशांत सिंह राजपूत 35मो जन्मदिवस 14 जून 2020 में डिप्रेशन ने कारण आपघात कर्यो हतो। सुशांत शुद्ध देशी रोमांस छिछोरे केदारनाथ राबता अने पीके फिल्मों में काम कर्यु हतो। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की छेल्ली फिल्म दिल बिचारा हती। अमेरिका न्यूयॉर्क में सुरक्षा बलों ने एक हेलिकॉप्टर थयु क्रेश। आ दुर्घटना में 3 सैनिकों मृत्यु थया। जो कि हेलिकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त केवी रीते थयु ते अंगे चाली रही है तपास। आ दुर्घटना शहर की वस्तीवाड़ा विस्तार में थई। जो कि सामान्य जनता ने कोई जानहानि थई नथी। भारत और चीन वच्चे शांति स्थापित करने रशिया कर रही है प्रयास। रशिया विदेश मंत्री जणाव्यु कि अमे चीन और भारत सारा मित्रों छे। बंने देशों वच्चे शांति जलवाय ते माटे अमे प्रयासरत छे। भारत साथ की मित्रता में कोई शंका ने स्थान नहीं। अमेरिका में बाइडेन की सरकार सत्ता संभालता पाकिस्तान और चीन ने आक्रो संदेशों आप। भारत लद्दाख विस्तार में चीन की दखलगिरी पर बाइडेन सरकार नीचे नजर। आतंकियों ने शरण आपवानो पाकिस्तान ने बंद करवो पड़े। चीनी एक्सपर्ट अमेरिका और चीनी संबंधों मामले थया सतर्क। बंने देशों वच्चे विदेशी नीति थी लईने आर्थिक नीति में समझूती नहीं। हवे अमेरिका में जो बाइडेन राष्ट्रपति बनता चीन में खतरो वध्यो। चीनना अखबार ग्लोबल टाइम्स में करवामां आव्यो दावो। अमेरिका में सत्ता परिवर्तन थता चीने चाल बदली। चीने अमेरिका पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो सहित 28 लोगों पर प्रतिबंध लगावानो निर्णय कर्यो। तमाम लोग ट्रंप प्रशासन में था महत्वना होद्दा पर। अमेरिका में जो बाइडन ने कमला हैरिस ने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद का शपथ लीधा है। 128 वर्ष जूना बाइबल पर हाथ राखी राष्ट्रपति पद का शपथ लीधा। शपथ ग्रहण समारोह में खास मेहमान उपस्थित रहा। अमेरिका में जो बाइडन सत्ता हाथ में लेता लीधा के महत्व निर्णय। ट्रंप प्रशासन ने जो मुस्लिम देशों पर बैन लगवायो हो तो हटा लीधो। डब्ल्यूएचओ में बाहर निकलवा निर्णय ने पाछो खेची लीधो। मास्क पहेरव फरजियात बनाव्यू। बॉर्डर पर दीवार बनावाना निर्णय ने पाछो खेची फंडिंग रोक्यू। अमेरिका में ट्रंपे सत्ता तो छोड़ी पर पावर नु ट्रांसफर न कर्यू। ट्रंपे न्यूक्लियर फूटबॉल और न्यूक्लियर कोड जो बाइडन ने न आप्या। जो कि जो बाइडन ने शपथ लीधी बाद तरत ट्रंप ना न्यूक्लियर कोड निष्क्रिय कर देवामां आव्या। जेथी बाइडन माटे न्यूक्लियर फूटबॉल और लॉन्च कोड ना बीजो सेट मंगावामां आव्यो हतो। ट्रंपे कार्यकाल पूर्ण थाय ते पहेला 143 लोगों ने माफी दान कर्यु छे। जेमां 73 ने माफ कराया और 70 ने सजा घटाड़ी। ट्रंप ना पूर्व मुख्य रणनीतिकार स्टीव बेनन नु नाम पण सामेल। तेमज रेपलिन वेन रिपब्लिकन पार्टी ना फंड रेजर इलियर ब्राइडी अने पूर्व डेट्रॉयट मेयर क्विक फिल पेट्रिक ने पण माफी मळी छे। वडोदरा में एबी रोड की बैंकर्स होस्पिटल में हेल्थ वर्कर ने अपाई रसी। होस्पिटल संचालक दर्शन ने पारोल बैंकरे लीधी रसी। तमाम ने रसी लेवा कर्यो अनुरोध। वलसाड पारनेरा डूंगर विकास में खातमुहूर्त में सामाजिक अंतर नो भंग। भाजपा कार्यकर्ताओं मास्क विना देखाया। मोटी संख्या में लोग उमड़ता संक्रमण वकरे तेवी भीती।
गुजरात में ठेका भावे मगफली की खरीद प्रक्रिया पूर्ण थी। कुल 1 लाख खेडूतों पास से ठेका भावे मगफली खरीदाई। खेडूत ने 1,068 करोड़ रूपया चुकव। राज्य में ठंड का प्रमाण में आंशिक घटाड़ो। 6 डिग्री तापमान साथ नलिया सौथी ठंडू शहर। वलसाड में 10.5, राजकोट और पोरबंदर में 12.2 डिग्री, गांधीनगर में 11.5, अमदावाद में 14 डिग्री तापमान नोंधायु। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी आज सोमनाथ मंदिर में दर्शन कराया। सीएम रूपाणी सजोड़े सोमनाथ महादेव दर्शन कराया। सोमनाथ महादेव मंदिर में महापूजा और दर्शन कर धन्यता अनुभवी। गुजरात सरकार क्लाइमेट चेंज विभागे अमदावाद, राजकोट और वडोदरा क्लाइमेट ने सुधारवा करार कराया। शहरों में कार्बन उत्सर्जन घटाड़वा स्विस कंपनी साथ कैपेसिटी बिल्डिंग क्षमता वधारवा करार कराया। बीजा तबक्का आयोजन अमलीकरण करार कराया। अमदावाद में सारवा ने 16 सिविल होस्पिटल में कॉन्ट्राक्ट बेस पर काम करता वर्ग 3 कर्मियों पगार वगर रजली पड़ा था। सिविल में आश्रे 300 जेटला कर्मियों छेल्लो पगार खानगी एजेंसीओ हजु सुधी नहीं आप्यो। केटलाक वर्ग 4 कर्मियों ने पण पगार नहीं मळ्यो। सूरत में एफआरसीए 10 किलो की फी जाहिर करी है। महत्तम 6400 से 35,000 सुधी फी घटाड़ो कर एलपी सवाणी जुनियर स्कूल 75,900 फी सा 40,190 मंजूर कराया। जयरे कोसाड की हरिकृष्ण स्कूल की फी 18,000 और अपेक्स स्कूल 18,000 फी नक्की कर। राजकोट महानगरपालिका साइकल शेरिंग प्रोजेक्ट लूटकरण शुरू करायु। हम साइकल शेरिंग प्रोजेक्ट खानगीकरण कर खानगी कंपनी जाहरात करी कि साइकल 1 कलाक भाड़ 2 रूपया रखा परंतु लघुत्तम चार्ज 15 वसूल कराशे एटले कि अर्धो कलाक 15 आप पड़े। वडोदरा पादरा में राम मंदिर निर्माण कांग्रेस धारासभ्य जशपाल सिंह पढ़ियारे आप फाड़ो। 1,11,000 श्री राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण निधि में फाड़ो आप। बनासकांठा में 8,000 खेडूतों प्रधानमंत्री किसान सहाय योजना बंद कराई। इनकमटैक्स भराता खेडूतों किसान सहाय बैंक ना खाता कराए ब्लॉक। सरकारी जमा करेली रकम पर लेवाशे परत। नर्मदा केवड़िया में ऑल इंडिया फॉरेस्ट रेंज ऑफिसरोए 3 दिवसीय सेमिनार प्रारंभ कर। फॉरेस्ट प्रोटेक्शन और वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट मुद्दा पर कराशे चर्चा। जामनगर में रूपया रोकवानी लालचे 3.10 करोड़ की ठगाई। ओम ट्रेनिंगे करी करोड़ों की ठगाई। ट्रेनिंग में रूपया रोकवानी लालचे ठगाई कराई। निवृत्त डिफेंस कर्मचारी ने ओम ट्रेनिंग ना 7 कर्मी सामे पुलिस में फरियाद। पाटण हारीज में तस्करों तरखाट। हारीज हाईवे पर आवेली तेल की दुकान में थी चोरी। तस्करों दुकान की छत पर थी दुकान में प्रवेश कर 28 तेल डब्बा की करी चोरी। दुकान में 50,000 रूपया तेल डब्बा की थी चोरी। बनासकांठा में रीछ जोवा मळता वन विभाग थयुं दोड़तुं। वडगाम तालुकाना हरदेवासणा कालेडा गाम में रात्रे रीछ देखाता लोगों में फफड़ाट। रीछना दृश्य सीसीटीवी में कैद। वन विभाग ने रीछ ने पकड़वा तजवीज हाथ धरी। भरूचना झगड़िया तालुकाना जामोली गामे दीपड़ो पांजरी पुराय। दीपड़ो पांजरी पुराता ग्रामजनों राहत नो श्वास लीधो। वन विभागे ग्रामजनों की रजूआत ने पगले पांजरों मुकता दीपड़ो पुराई गयो। नवसारी चाचा गामे थी दीपड़ो पांजरे पुराय। दीपड़ाए एक वाछरडू एक वकरी और एक लवारों करो शिकार। वन विभागे पांजरो मुकता दीपड़ो झड़पायो। गाम लोगोए लीधो राहत नो श्वास। वडोदरा करजण सीमली गाम पास ट्रेक्टर केनाल में खाबक्यू। अमरेश्वर ब्रांच केनाल में ट्रेक्टर खाबकता ड्राइवर नु मौत। ड्राइवर मृतदेह ने पीएमआरटी होस्पिटल खाते खसेड़। पोरबंदर मजीवाड़ा गाम नजीक इको कार और बाइक वच्चे अकस्मात पूर झड़पे चाली रहेली इकोए बाइक चालक ने लीधे अड़फेटे। बाइक चालक नु घटनास्थल पर मौत जारी कार चालक फरार। राजकोट उबलेडा में पाटणवाव रोड पर रिक्शा और बाइक वच्चे अकस्मात थयो। बाइक सवार बने इजाग्रस्त व्यक्ति ने सारवार माटे होस्पिटल लई जवाया। अकस्मात में बने ने जमणा भाग में फ्रेक्चर थयो छे। आज भारतीय शेयर बजार ऐतिहासिक वधारा साथ खुल्यू। सेंसेक्स 304 अंकों वधारा साथ 50,096.57 पर खुल्यू। जारी निफ्टी 114 अंकों वधारा साथ 14,730 पर 0.95 पर खुल्यू। आज सोना चांदी भाव में वधारो जोवा मळ्यो। सोना भाव में 157 रूपया वधारो थयो। सोना भाव 49,691 रूपया प्रति 10 ग्राम। चांदी भाव में 473 रूपया वधारो। चांदी भाव 67,463 रूपया प्रति किलो। આ સાથે રોકાઈશું એક બ્રેક માટે।